घने जंगल के बीच एक सुंदर सा तालाब था। उसी तालाब के पास एक नन्हा हाथी अपनी माँ के साथ खेला करता था। उसका नाम था गोलू। गोलू बहुत चंचल था, कभी अपनी सूंड से पानी उछालता तो कभी तितलियों के पीछे दौड़ता। उसकी माँ उसे हमेशा समझाती, बेटा, ज्यादा दूर मत जाना, जंगल बड़ा है। उसी जंगल के दूसरे हिस्से में शेरनी का एक प्यारा सा बच्चा रहता था। उसका नाम था वीरू। वीरू भी बहुत नटखट था। उसे लगता था कि वह बहुत बहादुर है, इसलिए कभी कभी अकेले ही घूमने निकल पड़ता। उसकी माँ उसे सिखाती, ताकत के साथ समझदारी भी जरूरी है। एक दिन तेज आंधी आई, पेड़ झुक गए, पत्ते उड़ने लगे। गोलू खेलते खेलते माँ से थोड़ा दूर निकल गया। आंधी में रास्ता समझ नहीं आया और वह भटक गया। कुछ देर बाद आंधी शांत हुई, लेकिन गोलू अकेला था। उसकी आंखों से आंसू बहने लगे। उसी समय वीरू भी खेलते खेलते अपनी माँ से बिछुड़ गया। वह झाड़ियों में फंस गया और डर के मारे चुपचाप बैठ गया। थोड़ी देर बाद उसने किसी के रोने की आवाज़ सुनी। आवाज़ गोलू की थी। वीरू डरते आगे बढ़ा। उसने देखा एक बड़ा सा हाथी का बच्चा रो रहा है। गोलू ने वीरू को देखा तो पहले घबरा गया, लेकिन वीरू छोटा था, इसलिए गोलू ने हिम्मत जुटाकर पूछा, तुम कौन हो? वीरू बोला, मैं शेर का बच्चा हूँ। मेरा नाम वीरू है। मैं भी खो गया हूँ। दोनों ने एक दूसरे की ओर देखा। डर थोड़ा कम हुआ। गोलू ने कहा, चलो साथ मिलकर अपनी माँ को ढूंढते हैं। वीरू मुस्कुराया, हाँ, दोस्ती में डर कम हो जाता है। चलते चलते उन्हें एक गहरी खाई दिखी। गोलू डर गया। वीरू बोला, रुको, इधर से मत जाओ। वे रास्ता बदलकर आगे बढ़े। फिर एक जगह झाड़ियों में कांटे थे। वीरू फंस गया। गोलू ने अपनी सूंड से धीरे धीरे कांटे हटाए और वीरू को बचा लिया। कुछ देर बाद उन्हें दूर से दहाड़ और चिंकार की आवाज़ें सुनाई दीं। गोलू बोला, ये मेरी माँ की आवाज़ है। वीरू खुशी से बोला, और ये मेरी माँ की। दोनों ने आवाज़ की दिशा में दौड़ लगाई। थोड़ी ही देर में हाथी की माँ और शेरनी आमने सामने आ गईं। पल भर के लिए सन्नाटा छा गया। फिर उन्होंने अपने अपने बच्चों को सुरक्षित देखा। हाथी की माँ ने राहत की सांस ली और शेरनी ने सिर हिलाकर धन्यवाद जताया। दोनों बच्चों ने एक दूसरे को देखा और मुस्कुरा दिए। गोलू बोला, वीरू, तुम मेरे सच्चे दोस्त हो। वीरू हंसा।